आखिरकार ढूंढ लिया। अनियन स्पाइसर इतने अच्छे से मिनटों का काम सेकंडों में कर देता है। सिर्फ गोल गोल घुमाना है, बाल जैसा करते चले जाएगी। वॉलनट क्रैकर ये सूरजमुखी टाइम पास को बड़े आसानी से छिल के रख देता है। वॉलनट का तो स्पेशलिस्ट है। ऑटोमेटिक वायरलेस वाटर पंप कोई भी कंटेनर में इंजेक्ट करके आराम से लिक्विड को निकाला जा सकता है। इसकी पाइप की लेंथ GH 20 लीटर तक होती है।